एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली सारा राज्य में शीतर राजती चली आहरी 2 दिन कर कलबल 5 तारिख पर बढ़ तापमात्रा। तेज आगामी दिन ओडिशा रे शीत केउभली रही तानी भिडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर ता पूर्व वीडियो को लाइक करते चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपर ऑन कर रखु जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल में आप पाइपर। तेज लेट नक चलतु खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली सारा राज्य में एवं शीतर राजती चली उपकूल अपेक्षा अधिक थरुची अभ्यंतरीण ओडिशा। आज 5 डिग्री तलक खसी जे उदयगिरी तापमात्रा आसंता 2 दिन पर्यंत राज्य में एभली शीत जारी रहबो बोली कुहाଯାଇଛି। आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर विशेषकर अभ्यंतरीण ओडिशार अधिकांश जिले में शीत बढ़िबो। झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़, कंधमाल, कलाहांडी, संबलपुर, बरगढ़, सोनपुर, अनुगुल, ढेंकानाल, बलांगीर, बौद्ध, कोरापुट, नवरंगपुर आदि जिले में अधिक अधिक ठंडा अनुभूत होगा जमापड़ी। आगामी 2 दिन पर्यंत शीतर अनुभूति हेबो। पर पश्चिम झड़ प्रभाव में राज्य में हालुकर मध्यधरणर शीत हेबार संभावना रही। फल जलीय बाष्पूर्ण वायु प्रभाव बढ़िबो जार प्रभाव में तापमात्रा रातिर वृद्धि पाइब बोली जमापड़ी। प्रबल जाड़ा अंतर्भुक्त होब बोली जमापड़ी। आसंता 24 घंटा मध्य घन कुहुड़ी नहीं 4 जिला को येलो वार्निंग अलर्ट जारी कर जाइछि। सुंदरगढ़, झारसुगुड़ा, कंधमाल एवं कोरापुट जिला को सतर्क सूचना जारी कर जाइछि। एहासह 50 मीटर तलक खसी आसिब दृश्यमान दूरता। एहासह अनुगुल, ढेंकानाल, खोर्धा, कटक, गंजाम, गजपति, नयागढ़, केन्दुझर एवं मयूरभंज जिले में हालुकर मध्यधरणर कुहुड़ी हेब अनुभूत। तेबे गत 24 घंटा मध्य राज्य में 11टी स्थान में शीतर लहरी अनुभूत होइछि। आज सर्वनिम्न तापमात्रा 4.8 डिग्री सह जी उदयगिरी सबुठारु ठंडा सहर भाव रेकर्ड करा जायतिला बेले सिमिलीगुड़ा 6.8 डिग्री, राउरकेला 7.2 डिग्री, फुलबाणी 7.5 डिग्री, झारसुगुड़ा 7.8 डिग्री, दारिंगबाड़ी 8.5 डिग्री, चिपिलिमा 9.3 डिग्री, भवानीपाटना 10 डिग्री लेखाएं तापमात्रा रेकर्ड कर तेज यह आज मुख्य खबर आपने क्यों जिले आम वीडियो को देखुंत आपण अंचल में शीतर परिमाण केवल रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। तेज यह आज मुख्य खबर जब वीडियो आपको लगी है वीडियो को लाइक करूँ सांगसाथी सहित वीडियो मात्र व्हाट्सएप जरिए शेयर करूँ। जदि मो चैनल प्रथम थर आम चैनल में वीडियो देखुंत चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपर ऑन कर रखु जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सठिक सूचना सर्वप्रथम आम चैनल में आप पाइपर। ब्यूरो रिपोर्ट मिलन ओडिशा।